नमस्कार दोस्तों, गैस को कैसे रिलीज करते हैं उसके लिए मैं आपको 3 मिनट का ऐसा आसन लेकर आ रही हूँ जिसे करने से आपको गैस संबंधी समस्याएं खत्म हो जाएंगी और यहाँ तक कि पाइल्स और फिशर्स में भी लाभदायक होगा। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए मैंने मैट बिछा दिया है और दोनों हैंड को हम इस प्रकार से ऐसे हम यहाँ पर लाएंगे। जैसे हम मल को त्यागते हैं उसी प्रकार से हमें इन एक्सरसाइज को करना है। इसको हम खड़ा होकर करते हैं तो मला आसन। इसको इस प्रकार से पूरे पंजे पे हम हाथ का जो पंजा उस पर प्रेशर देंगे और यूं आएंगे। इनहेल एक्सहेल, इनहेल एक्सहेल, इनहेल एक्सहेल, इनहेल एक्सहेल। इसे आप फास्ट करिए, इससे आपके पेट की चर्बी भी कम हो जाएगी। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 इस प्रकार से आप इसे करें। अब हैंड को हम थोड़ा और आगे करेंगे और नेक को इस प्रकार से अपने हेड को हम अंदर की तरफ करेंगे और फिर इस प्रकार से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 इस प्रकार काउंट के द्वारा आप इसे करें। अब सिर्फ ऐसे फास्ट, जितना फास्ट हो सके आपको। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 अब हैंड को हम थोड़ा और आगे करेंगे और नेक को इस प्रकार से अपने हेड को हम अंदर की तरफ करेंगे और फिर इस प्रकार से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 इस प्रकार काउंट के द्वारा आप इसे करें। अब सिर्फ ऐसे फास्ट, जितना फास्ट हो सके आपको। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 इसी प्रकार मैं आपको वीडियो भेजती रहूंगी। आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें।